तो वह खांसी की दवा को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी की है और बच्चों को खांसी की दवा सीमित रूप से देने की सलाह दी है। खासतौर पर 2 साल से छोटे बच्चों को खांसी की दवा ना देने के लिए एडवाइजरी जारी हुई है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कथित कफ सिरप की वजह से हाहाकार मची है। दावा है कि कफ सिरप बच्चों की जान का दुश्मन है। मामले की गंभीरता को समझते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने मोर्चा संभाला और एक अहम एडवाइजरी सभी राज्यों के लिए जारी की, जिसमें कहा गया है कि अगर बच्चा 2 साल से कम है तो उसे खांसी जुकाम की दवा बिल्कुल न दें। इसके लिए स्पेशलिस्ट डॉक्टर से दिखाना जरूरी है और 5 साल से छोटे बच्चों को भी ये दवाएं आमतौर पर नहीं दी जाती। 5 साल से ऊपर के बच्चों को दवा तभी दी जाए जब डॉक्टर क्लिनिकल जांच करके जरूरी समझें। मंत्रालय ने कहा कि बच्चों की देखभाल में पहले घरेलू और गैर दवाइयों वाले उपाय किए जाएं। एडवाइजरी में यह भी कहा गया कि सभी अस्पतालों, दवाई की दुकानों और स्वास्थ्य केंद्रों को यह सुनिश्चित करना होगा कि वो सिर्फ गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस यानी GMP के तहत बनी और सुरक्षित दवाएं ही खरीदें और बच्चों को दें। मामले के तूल पकड़ते ही जांच टीम ने मध्य प्रदेश और राजस्थान के कई दवाओं के सैंपल लिए। जांच में पाया गया कि किसी भी सैंपल में DEG या EG जैसे हानिकारक रसायन मौजूद नहीं थे, वो रसायन जो किडनी को गंभीर नुकसान पहुंचा सकते हैं। टीम न्यूज़ नेशन। जहां भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।